हेलो दोस्तों, एसके इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपको स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों ये एम्पलीफायर मेरे पास रिपेयर होने के लिए आया था और दोस्तों देखिए इसका मॉडल नंबर मैं दिखा देना चाहता हूँ। ये था V12DC 5400W। तो इसमें प्रॉब्लम क्या थी कि नो साउंड की प्रॉब्लम थी और इसकी जो लाइट है वो कभी कभार प्रोटेक्ट में भी जा रही थी। तो नो साउंड की प्रॉब्लम देखिए दोस्तों किस वजह से आती है। जब आपके सारे ट्रांजिस्टर चेक कर लिए, हमने इसका चेक करे थे, सारे ट्रांजिस्टर ठीक थे और जितने मतलब डीसी सेक्शन में आईजीबीटी तो होते नहीं, इसमें एन चैनल के मॉसफेट होते हैं वो भी ठीक थे, डायोड ठीक थे, इसकी सप्लाई भी ठीक थी, मतलब हर एक चीज़ जो हमने चेक करनी चाहिए वो चेक कर ली थी। अब होता क्या है इसका दोस्तों, जो ऑडियो बोर्ड होता है यहाँ पे आपका, जो जिसे आप क्रॉसओवर भी बोल सकते हैं, आईओ बोर्ड भी बोल सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों दो तरह के वोल्टेज बनते हैं। इस कैपेसिटर पे दोस्तों प्लस माइनस के वोल्टेज 12 बनते हैं, इस पे प्लस के 12 वोल्टेज बनते हैं। और वो ये दोनों जिनर डायोड काम करते हैं फिक्स वोल्टेज करने के लिए। और यहाँ पे 220 ओम की रेजिस्टेंस इधर, 220 ओम की रेजिस्टेंस इधर, यानी कि माइनस फिल्टर से और प्लस फिल्टर से आ जाती है यहाँ पर। तो दोस्तों क्या आता है, यहाँ पे एक तरफ का जिनर डायोड शॉर्ट हो रहा था, तब भी हमने दोनों चेंज कर दिए थे और दोनों रेजिस्टेंस चेंज कर दी थी। उसमें कंडीशन क्या थी, वीक से हो रहे थे। तो हमने देखा कि फिर यहाँ पे वोल्टेज बन गए, क्योंकि दोस्तों जब या तो प्लस वोल्टेज मिसिंग हो जाए और एक वोल्टेज आती रहे तो उसमें क्या है, आईसी जो है डीसी आउट करने लगती है। जब डीसी आउट होगी तो दोस्तों प्रोटेक्ट मोड में जाएगा, साउंड इसके अंदर बिल्कुल नहीं आएगा। तो उस कंडीशन में यहाँ पे जो 4558 आईसी थी वो भी खराब हो चुकी थी, जो कि हमने पार्ट 1 में चेंज करके दिखाया। ये सारी चीज जितना भी हमने टेस्टिंग वगैरह करी, ये पार्ट 1 में आपको कंप्लीट दिखा दिया गया है। अब हुआ क्या दोस्तों, पार्ट 1 काफी लंबा हो चुका था, तो दोस्तों हमने पार्ट 2 का वेट किया था। किस लिए? ये बार बार प्रोटेक्ट मोड में आ जाता है, ये बार बार प्रोटेक्ट मतलब रेड लाइट आ जा रही थी। रीजन क्या था, गलती हम कहाँ पे कर रहे थे, यहाँ पे सारी चीज ठीक होने के बावजूद हमने देखा था जो हमारी बैटरी थी यहाँ पे, ये हमारी 10 साढ़े 10 वोल्टेज रह गए थे, यानी कि बैटरी डाउन हो चुकी थी। फिर हमने दोस्तों पावर सप्लाई का यूज करके इसको चलाया, तो ये बिल्कुल परफेक्टली चला, यानी कि जो हमने यहाँ पे 12 वोल्टेज माइनस और 12 वोल्टेज जो प्लस बनाई थी ना यहाँ पे इन डायोड के द्वारा, मतलब जो हमारे जिनर डायोड लगे हैं 12-12 वोल्ट के। और यहाँ पे हमने जो 4558 चेंज करी थी, इसकी आईसी 8 पिन वाली, ये आप देख सकते हैं, ये रखी है अभी भी, JRC की 4558 आईसी है। ये हमने चेंज करी इसकी, क्योंकि ये दोस्तों डीसी आउट कर रही थी, काफ़ी ज़्यादा हीट भी हो रही थी। ओरिजिनल डायोड पे शॉर्टिंग बता रहा था नया डायोड डालने के बाद भी। तो दोस्तों उस कंडीशन में आईसी चेंज करी और फिर हमने इसे चला के देखा तो नॉर्मल मोड में आ चुका। और हम इससे पहले छोटा स्पीकर बजा के देख रहे थे, क्योंकि दोस्तों इसे छोटा स्पीकर बजाओगे ना ज़्यादा तो ये प्रोटेक्ट मोड में चला जाएगा, वहाँ पे कंडीशन बनी रहेगी कि दिक्कत, मतलब जैसे रेड लाइट आती है। तो अब आप देख सकते हैं, फिलहाल हमने यहाँ पे एक स्पीकर कनेक्ट कर रखा है एक चैनल पे, इधर भी चल रहा है, मतलब ये सारे चैनल चल रहे हैं। और यहाँ पे हमने बैटरी के साथ सप्लाई भी कनेक्ट कर रखी है, क्योंकि इससे ज़्यादा एम्पेयर की जरूरत होती है जिस समय पे वॉइस आती है। और यहाँ पे हमने सिग्नल भी दे रखा है। तो चलिए अब दोस्तों आपको चला के दिखाता हूँ। बस इसमें यही काम हुआ था जो पार्ट 1 में दिखाया गया था, बाकी फाइनली सही चल रहा है। देखिए चला के दिखाता हूँ, ये देखिए बॉक्स लगा रखा है मैंने बड़ा, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए। ये देखिए बेस ही बेस, देखिए इधर ट्रबल, इधर लास्ट में बेस और ट्रबल दोनों, यहाँ बेस ट्रबल। तो दोस्तों जो एम्पलीफायर बिल्कुल परफेक्टली रेडी चला, कोई दिक्कत नहीं है। बस इसमें यही था कि माइनस प्लस की जो वोल्टेज थी ना वो नहीं बन पा रही थी, और हमने बना दी है बिल्कुल परफेक्ट तरीके से, वो पार्ट 1 में दिखा दिया था। और फिर इसकी 4558 चेंज करी दी थी। बाकी इसमें सेट में कोई दिक्कत नहीं थी, बस वोल्टेज डाउन होती, इस बार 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 प्रोटेक्ट मोड में चला जा रहा था। लेकिन एम्पलीफायर बिल्कुल ओके हो चुका था पार्ट 1 के अंदर ही। लेकिन दोस्तों जब तक हम वीडियो कंप्लीट नहीं करते, हम दोस्तों हार नहीं मानते हैं। हमने इसे अच्छे से रिपेयर किया, एक एक चीज चेक करी, सब चीज फाइनली क्लियर थी। और जब आपको दिखाया कि भाई पार्ट 2 मतलब ये एम्पलीफायर पूरी तरीके से ठीक हो चुका है, एम्पलीफायर का इतना बड़ा इश्यू नहीं था, फिर हमने पावर सप्लाई लगाई, ये हमारा जो ठीक हो गया। मतलब पार्ट 1 के अंदर ही हमने ठीक कर दिया था। हमने पार्ट 1 में कहा था इन आईसी को चेक करेंगे, तो इन आईसी का कोई फॉल्ट ही नहीं था, आउटपुट इनकी बिल्कुल क्लियर थी। हमने देखा था कि डीसी वगैरह नहीं आ रही, डीसी आती है तो दोस्तों रेड लाइट जलती है। तो इसमें जो हुआ था, बस हमारी माइनस के 12 वोल्ट और प्लस के 12 वोल्ट बनी और 4558 डली, हमारा ये बिल्कुल सेट ओके चल रहा है।
परफेक्टली चल रहा है, दोनों साउंड आ रहे हैं, दोनों साइड चल रही है, मतलब दो उधर बिल्कुल परफेक्ट चल रहा है। तो मेरे भाइयों आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज हमें कमेंट में जरूर बताना। वीडियो अच्छी है तो लाइक कर देना, और जो चैनल पे नए हो यार सब्सक्राइब कर दो। आपके लिए इतना मेहनत करते हैं यार, बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं, क्योंकि रात रात को वीडियो बनाते हैं उठ के भाई। हम रात दिन आपके लिए मेहनत करते हैं, क्योंकि दिन में तो भाई ग्राहक नहीं बनाने देगा, लेकिन हम रात को मेहनत करते हैं आपके लिए। प्लीज एक लाइक कर देना, और जो चैनल पे नए सब्सक्राइब करना। थैंक यू।